हेलो प्रिया। नहीं, मैं प्रिया की माँ बोल रही हूँ। जी नमस्ते। आप हांगकांग से वापस कब आए? हांगकांग? मैं तो कहीं नहीं गई, मैं तो यही थी। तुम कौन बोल रहे हो? जी मैं बोल रहा हूँ, कृष्णा। कृष्णा कौन? जी प्रिया ने आपको मेरे बारे में सब बताया है ना? नहीं, प्रिया ने तो तुम्हारे बारे में कुछ भी नहीं बताया। देख, कृष्णा की सच्चाई जो लोगों के सामने आने वाली है, वो तेरे झूठ की वजह से है। वही झूठ कि तू उससे प्यार करती है, उसे इंडिया से यहाँ तक लेकर आए। एंड इमेजिन, नाउ वी गोना क्रिएट अ बिग सेंसेशन। You were right. झूठ से कभी कभी बहुत फायदा होता है।